ओ शिट, यहाँ पर देखो हाथी मामा और मिलिट्री वाला जो ट्रक है जो गोली बारूद छोड़ता है, इन दोनों में टक्कर हो गई है। ओ शिट, यहाँ पर दोनों में फाइट हो गई है। तो यहाँ पर पहले मिलिट्री वाला जो ट्रक है वो यहाँ पर हमारे हाथी मामा को टक्कर मारेगा। ये देखो, क्या टक्कर मारी है। अब हाथी मामा को गुस्सा आ रहा है तो हाथी मामा थोड़ा सा पीछे होगा और मिलिट्री वाले ट्रक को टक्कर मारेगा। ये देखो, अरे ट्रक तो हिला ही नहीं, हाथी मामा फेल हो गया। तो यहाँ पर ट्रक को वापस गुस्सा आया तो यहाँ पर ट्रक है जो वापस इसे टक्कर मारेगा। ये देखो, अब यहाँ पर हमारा जो हाथी मामा है उसे गुस्सा आ गया है तो वो यहाँ पर मिलिट्री वाले ट्रक को टक्कर मारेगा। ये देखो कैसे हिल रहा है, ये टक्कर मारी, ओ मिलिट्री वाले ट्रक को पीछे कर दिया। वाह, वेरी नाइस। यहाँ पर देखो कितने पावरफुल है ये दोनों, और दोनों में बहुत ही ज्यादा टक्कर हो रही है। यहाँ पर मिलिट्री ट्रक वाले को गुस्सा आया, ये वापस से मारने वाला है। ओ वाह, तो चलो चलो इन्हें तो फाइट करने दो। अब हम यहाँ पर जो है हमारी जेसीबी चलाते हैं। ओ नो, ये क्या, जेसीबी हल्क के साथ क्या कर रही है। ओ माय गॉड, यहाँ पर देखो हल्क को कैसे गिरा दिया है और जेसीबी इसे उठाने की कोशिश कर रही है। ओ नो, हल्क बहुत ज्यादा भारी है, उठ नहीं पा रहा है। ये देखो हल्क कैसे अटक गया है। ओ शिट, वापस से हल्क गिर गया है। ओ माय गॉड, हल्क तो उठ नहीं पा रहा है। अब क्या करें, हल्क को कैसे बैठाए। चलो हल्क, इसके ऊपर आ जाओ आ जाओ आ जाओ। क्या, उठा नहीं जा रहा है। ओ नो, हल्क को क्या हो गया है। तो चलो चलो एक काम करते हैं, हम इसे हाथ से बैठा देते हैं। तो ये लो हल्क, तुम बैठ जाओ यहाँ पर। ये देखो, और हल्क तो फिर भी नहीं बैठ पा रहा है। तो चलो चलो एक काम करते हैं, हल्क को थोड़ा सा हम ऐसे बैठाते हैं। चलो ऐसे नहीं बैठेगा तो हम हल्क को ऐसे बैठाने वाले हैं। तो ये देखो, हल्क अब बैठेगा। अरे ये क्या, ये तो हल्क बैठ नहीं पा रहा है। चलो चलो, बैठ गया हमारा हल्क। ये देखो हल्क, अब तो गुस्सा नहीं होना तुम्हें हमने जो है जेसीबी के ऊपर बैठा दिया है। तो वाह, वेरी नाइस, देखो कितना मस्त लग रहा है। तो चलो चलो हम जो है जेसीबी अब चलाने वाले हैं। ओ नो, यहाँ पर फिर हमारा हल्क गिर गया है। तो चलो यहाँ पर हम जो है एक बार और कोशिश करते हैं, यहाँ पर हम हल्क को ऊपर बैठा देते हैं। ठीक है, अगर उस बार बैठ गया तो ठीक है, वरना हम ट्रैक्टर बुलाने वाले हैं। तो यहाँ पर हम हल्क को यहाँ बैठाने वाले हैं। ये देखो, हमने जेसीबी के ऊपर हल्क को बैठा दिया है। तो चलो चलो जेसीबी हल्क को थोड़ा सा घुमा के लाओ। जाओ, गिरना मत हल्क, आराम से जाना। वाह, आराम से चला गया। ये देखो कितना मस्त लग रहा है हमारा हल्क। तो चलो चलो, यहाँ पर हमारे पास हेलीकॉप्टर भी है तो हम हेलीकॉप्टर को उड़ाने वाले हैं। हमारा जो हेलीकॉप्टर है वो थोड़ा सा स्पेशल है, ये उड़ता भी है और चलता भी है। ये देखो नीचे जमीन पे चल रहा है। ये वाओ, वेरी नाइस। देखो हमारा हेलीकॉप्टर अब जो है चलने वाला है। यहाँ पर हम इसका इंजन स्टार्ट करते हैं। ये देखो, ओ माय गॉड, कहाँ घुस गया हमारा हेलीकॉप्टर। चलो जाने दो, कोई बात नहीं। यहाँ पर हम जो है अब ट्रैक्टर चलाने वाले हैं। तो चलो ट्रैक्टर चलो, वाह, वेरी नाइस। चलो एक काम करते हैं, जो हमारा ये हल्क है इसे हम उठाते हैं। उठाने के बाद यहाँ पर हम जो है इसे ट्रैक्टर में लेटा देते हैं। ये देखो हमारा हल्क सब जगह बैठ जाता है, ट्रैक्टर के अंदर भी बैठ गया। तो चलो चलो ट्रैक्टर वाले भैया, हमारे हल्क को ले चलो तुम। ये वाह, वेरी नाइस। अब क्या है हमारे पास, ओ वाह, सुपर कार है। तो सुपर कार भी हम चलाने वाले हैं। तो ये देखो हमारी सुपर कार। यहाँ पर हमारे पास यहाँ पर बड़ा ट्रक है, इसके अंदर काफी सारे छोटे छोटे टॉयज है। तो यहाँ पर हम जो हमारा ट्रक भी चलाने वाले हैं। ये देखो, वाओ, वेरी नाइस। सब्सक्राइब करो। यहाँ पर देखो कितने सारे टॉयज है जो हमने फैला दिए हैं। तो सब्सक्राइब करो।